નમસ્કાર બીટીએસ ન્યૂઝમાં માં આપનું સ્વાગત છે આપણી સાથે હું છું રશ્મિ રાના એક ન્યૂઝ રાજના મુખ્ય સમાચારો પર સુરતમાં વરિયાવી બજાર પાલિયા ગ્રાઉન્ડ ખાતે આવેલ ગુલશન પાર્કમાં બઝમે ગુલિસ્તાન એ રિફાઈ સંસ્થા દ્વારા અધાર માં સમૂહ આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં પંદર જેટલા યુગલોએ ભાગ લીધો હતો

પંદર જેટલી ગરીબ દીકરીઓના નિકા ઇસ્લામ વિધિ મુજબ કરવામાં આવ્યા હતા તો આ સંસ્થા તરફથી દીકરીઓને ભેદ સ્વરૂપે ઘર વપરાશની છાસઠ જેટલી ચીજવસ્તુઓ આપવામાં આવી હતી આ કાર્યક્રમમાં મુખ્ય મહેમાન તરીકે પૂર્વ કોર્પોરેટર નઈમુદ્દીન રિફાઈ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા તો આ કાર્યક્રમમાં રાજ્યના જુદા જુદા શહેરોના ધર્મગુરુઓ તેમજ અગ્રણીઓ યુગલોને આશીર્વાદ આપવા ઉપસ્થિત રહ્યા હતા કાર્યક્રમનું સંચાલન સૈયદ અલીબાબા રિફાઈના નેતૃત્વ હેઠળ કરવામાં આવ્યું હતું मेरा नाम सैयद अली सैयद जमालुद्दीन रिफाई बजमे रिफाई सार्वजनिक ट्रस्ट सूरत आज बजमे रिफाई की जानिब से 18वां सालाना इस्तेमाई निकाह यहाँ पर पालिया ग्राउंड गुलशन पार्क के पास मुकर किया गया कितने, कितने निकाह आज टोटल पंद्रह लड़कियों के इज्तमाही निकाह हो रहे हैं और इन अठारह सालों में टोटल फोर सिक्सटी थ्री यानी चार सौ तैंसठ बच्चियों के, के जरिए यहाँ पर शादियाँ कराई जा चुकी है संस्था की और क्या क्या काम संस्था की जानी साल तीन सौ पैंसठ दिन लंगर रिफाई के माते चलाई जाती है उसके अलावा लंगर में अलग अलग ग्यारह तरह की सर्विस है रमजान में राशन की तकसीम की जाती है स्कूल बैग्स हो और संस्था की जानिब से अभी फिलहाल इसी साल से ट्यूशन क्लासेस भी शुरू किए जा रहे हैं इंग्लिश मीडियम में जिसमें फिफ्टी परसेंट ऑफ पर बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन दिया जाएगा और समूनिका में आने वाले प्रोग्राम समूनिका में आने वाले प्रोग्राम में उन्नीसवायिका होगा जिसमें गरीब यतीम बच्चियों की शादियां कराई जाएगी और ये काम इसी तरह मुसलसल जारी है और जारी रहेगा इनशाला बहुत लोग जुड़े हैं बहुत लोगों की दुआएं हैं बहुत लोगों की मेहनत है यह आयोजन जो किया जाता है इज्तेमी का या समूह लगन जो हम कहते हैं ये किसी एक शख्स की कोशिश से नहीं होता बल्कि बहुत हजारों लोग यहाँ पर ताउन करते हैं और साथ ही जो हमारे वॉलेंटियर हैं दिन रात मेहनत करके इस प्रोग्राम को कामयाब करते हैं लोगों को तो क्या मैसेज देना देने मैसेज यही देंगे कि हाल फिलहाल में हमें जितना हो सके सादगी से चलना है सादगी से शादी करनी है और जो कुरिवाज हमारे मुसलमानों में राइज हो चुके हैं उसे खत्म करना है और ज्यादा से ज्यादा पैगाम यही रहेगा और मैं खसूस दावत दूंगा उन अमीर हजरात को भी કે આપ આયે apne bachchon ki shaadiyan istemai nikah mein kare aur ek trademark shuru kare taaki zaruratmandon ka bhi dil bada ho sake. મારો નામ રોઝમીન છે હું રાજકોટ થી આવી છું અને આજે મુબારક મીકા હઝરત ફયાઝુદ્દીન પીર સાબના કરમ થી થયા છે જે જે લોકોના માતા-પિતા નથી જે લગન નથી કરી શકતા એની માટે આ બહુ સારી રીતે સપોર્ટ કર્યો છે ઘર વપ્રાસની તમામ વસ્તુ આપી છે અને સારી એવું સુવિધા છે અહીંયાનું સ્ટાફ પણ બહુ સરસ છે જે આપણને સારી રીતના પાણીનીથી આવીને ખાવા પીવાની સુવિધા કરી આપે છે અને દુલ્હનને કઈ પણ પ્રકારની કોઈ તકલીફ નથી અને હવે અમે વધારે એવું પ્રે કરી છીએ કે છે ને આ હજરત પીર જે પીર સાહેબ છે એ આગળ પણ આવી રીતના સાલ નિકા કરાવી શકે જે યતીમ છે જેના મા બાપ નથી એ આગળ એને દીકરીઓને જે લગ્ન કરવા હોય તો એને સપોર્ટ મળી શકે અને એવી જ મારી દુઆ છે અસલામ عليكم અસલામ عليكم મેરા નામ સમીરા સે કે મે 난પુરે સે આયો પયસ બાવા કે ہر سال ઇસ્તેમાતે મેને ટ્રાય કિયા પહેલા મેરા નહી લગા લેકિન મેરા નસીબ acha tha કે ઇનકી દુઆ મુજે મિલલી થી તો મેરા નિકા યહા પે હુઆ ઓર મે આજ બહોત ખુશ હો और मैं चाहती हूँ मेरे जैसी और भी लड़कियां हो जिनको बाबा के पे निकाह हो और उनको दुआ ने सब नसीब हो सब चीज का है किसी भी चीज में ऐसा नहीं है की जो यूँ लगे यहाँ पे हम गलत है सब सही है पानी से लेके खाने से लेके हर चीज का बरोबर ख्याल रखा गया है किसी भी चीज़ की कोई तकलीफ ना पड़े किसी को तो। क्या मैसेज मैसेज ये दूंगी कि मेरे जैसे जितनी भी गरीब लड़कियां हैं जो दिल से चाहती है उनको दुआ ने सब मिले तो बाबा के वही आवे फॉर्म भरे और नीचे का हिस्सा ले आज, आज वो तो गए तो नहीं मैं तो बस इतना ही दुआ दूंगी कि मेरे जैसे और भी लड़की अल्लाह उनके नशीज यही खोले फैयाज बाबा के वहाँ पे असलाम्ला वबरकता मेरा नाम फरजाना बानो अब्दुल लतीफ़ है हम में गुलिस्तान रिफाई में वॉलंटियर की हैसियत से आए हैं हमारे पीर सैद फयाजुद्दीन जमालुद्दीन अल अल हमदानी, अल कादरी अठारह साल से इज्तिमाही निका करते आ रहे हैं और गरीब यतीम लड़कियों का वो इज्तिमाही निका करते हैं हम तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने जो काम शुरू किया है हमारे पीर मुर्शीद सैद फयाजुद्दीन सैद जमालुद्दीन हमदानी अल कादरी उनके लिए हम तहे दिल से दुआ करते हैं उनका शुक्रिया अदा करते हैं जैसा वो सिलसिला उन्होंने जारी किया है हम तमाम वॉल्टियर उनके लिए दुआ करते हैं कि आने वालेमत तक उनका नाम रोशन रहे और हम तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करते है गरीब यतीब लड़कियों को घर बकरी की सब चीजें देते हैं उनको वहाँ जाकर उनके ससुराल में किसी भी चीज की तकलीफ ना हो तो सर सर सामान देते है और हमारे पीर मुर्शीद ने यतीम गरीब लड़कियों के लिए इस्तेमाल तो शुरू किया है और उसके आगे भी उन्होंने बहुत कुछ काम नेक काम किए हैं जो गरीब विधवाओं को पैसा देते हैं उनको मदद मदद करते हैं और जो गरीब होते हैं उनको टिफिन की भी सुविधा की है उन्होंने वो खुद टिफिन सर्विस करवाते हैं उन बुजुर्गों तक खाना पहुंचाते हैं और हमारे पीर ने एक और काम ये भी नहीं किया है कि जो गरीब यतीम बच्चे ट्यूशन नहीं जा सकते उनके लिए ट्यूशन का भी इंतजाम किया है जो आधी फीस में उनको तालीम दी जाएगी और हमारे पीर का हम दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह उनको और नवाजे और उनको और तरक्की दे हमारे जैसे पीर है अल्लाह उन्हें हमेशा हमारे सर पर सलामत रखे